राधे राधे। राधा और कृष्ण नाम का नशा जिसे हो जाता है कृष्ण राधा से, तो मानो नशे ने पूरे शरीर को सराबोर कर देता है, होली के रंगों की तरह तरोताज़ा कर देता है, नहला दिया देता है रंगों की फुहार से और भिगो देता है पिचकारी के रंग से। ऐसा भिगोया तूने मोको कि मोरी चुनरिया भीगती ही जा रही है। नशा तो दिया साकी पैमाना भी देता, नशा तो दिया साकी पैमाना भी देता, पैमाना दे दिया तो नशा से बचाता। पर इस नशे में ऐसा मज़ा है कि बस डूबने को ही मन करता है, बस डूबने को ही मन करता है। ऐसा डूबने को कि हम इस नशे में खो जाएं और ऐसे खोए कि सब ढूंढते रह जाएं, सब ढूंढते ही रह जाएं। शराब का प्याला तो ऐसा नशा देता है कि हर कोई इस नशे में लड़खड़ा जाता है, लड़खड़ा जाता है। लेकिन भगवान की भक्ति का नशा ऐसा होता है कि राधा कृष्ण के नाम में जो नशा है उसमें कोई ना तो लड़खड़ाता है ना कोई गिरता है, उसमें तो सब ऐसे आनंद की लहर में खो जाते हैं कि लहरें उठती रहती हैं, उठती रहती कि किनारा कहाँ पर है, किनारा कहाँ पर है। पर किनारा वो मिले जब किनारा ही नहीं है तो हृदय में तो लहरें उठती ही रहेंगी। ऐसी लहरें उठती हैं हृदय में कि हृदय हमारा लहरों की तरह जोर जोर से आवाज़ें करता है, धड़कता है। ऐसा धड़कता है हृदय हमारा कि हम तो उसकी धक धक की आवाज़ में इतना खो जाते हैं, उसमें से निकलना हमारे लिए नामुमकिन हो जाता है। और इस धक धक की आवाज़ में ही हम धड़कते रहते हैं, धड़कते रहते हैं। ऐसी धड़कन की आवाज़ हमारे कानों में पड़ी कि हम झूम जाते हैं, ऐसे झूम जाते हैं कि हृदय मयूर नृत्य की तरह झूमने लगता है। मयूर झूमता है बंसी की धुन में, हृदय घूमता है प्रेम प्रेम की धुन में। ऐसी प्रेम की धुन की ऐसी लगन लगी कि हम इस लगन में ऐसे डूबे कि हमने सब अपनी सुध बिसराई, रातों की नींद दिन का चैन सब कुछ बिसरा कर। लेकिन निष्ठुर तू तो इतना बेदर्दी निकला, तू तो फिर भी हमसे ऐसी बेरुखी करता है, इंतज़ार करते हैं फिर भी नहीं आता, बस देता है हृदय का धड़कना। बस तेरी याद में हृदय ऐसा धड़कता है, धक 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 धक। और इस धक धक से लगता है कहीं हमारा हृदय तो तूने चुरा नहीं लिया, माखन की तरह, माखन की तरह। माखन तो बिल्कुल मुलायम होता है, वैसा ही तेरा प्रेम भी तो मुलायम है, इतना सॉफ्ट है कि कब हमारे हृदय को गदगद कर दे पता ही नहीं चलता, पता ही नहीं चलता। हृदय में एक हलचल सी मचा देता है, हृदय में हलचल सी मचा देता है। तूफान उठता है मानो जैसे समुद्र की तरह, और ऐसा घेरा कि हृदय बाग बाग हो उठता है, हृदय भाग भाग हो उठता है। जैसे समुद्र की लहरों ने उस तूफान को अपने चारों तरफ से घेर लिया हो, और ऐसा घेरा कि हृदय बाग बाग हो उठा, और ऐसा उठा कि मयूरों की तरह नृत्य करने लगा, कोयल की तरह कूकू करने लगा, मयूर की तरह प्यू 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 करने लगा। क्यों ऐसा दिल लगाया निष्ठुर तूने इस राधा से कि राधा तो बेसुध होकर ऐसा नृत्य करती है। तेरी इस मुरली की धुन में पर ही सारा का सारा जहां भी झूम उठता है। तेरी बंसी की धुन में ऐसा क्या है, तेरी इस बंसी की धुन में सबको वो दीवाना बना देती है, मस्ताना बना देती है। चाहे गोपियाँ हो चाहे राधा हो, हर एक को पागल बना देती है। पूरे संसार को एक बंसी की धुनी तो है जो पूरे संसार को झुमाती है, रमाती है और दीवाना और मस्ताना कर देती है। खुद तो टेढ़ा मेढ़ा है, टेढ़ी मेढ़ी चाल है, खुद तो टेढ़ा मेढ़ा है, टेढ़ी मेढ़ी चाल है, लेकिन ये संसार भी तो टेढ़ा मेढ़ा है। क्योंकि जब इस संसार को रचने वाला खुद टेढ़ा मेढ़ा है तो इस संसार, आपने कभी सोचा है कि कृष्ण टेढ़े मेढ़े क्यों हैं? आपने कभी सोचा है कि कृष्ण, क्योंकि अगर कृष्ण होते तो इस संसार में सब सीधे साधे होते। इससे भगवान का हमें एक
वो मिलता है कि भगवान टेढ़े मेढ़े इसलिए क्योंकि ये दुनिया ही टेढ़ी मेढ़ी है। सीधे इंसानों की तो यहाँ पर कदर ही नहीं है, कदर ही नहीं है। टेढ़ा मेढ़ा होकर ही तो वो हमें मस्ताना करता है, दीवाना करता है। कान्हा के रंग में सम्मोहित सा हुआ मन, कान्हा के मन में सम्मोहित सा हुआ मन, ऐसा मनमोहना की तरह हृदय कि सम्मोहित होता चला गया, सम्मोहित होता चला गया कि हृदय में हर जवां दिल उस जवां पर ऐसा आसक्त हुआ, उस समय की आसक्ति में ऐसा रूपेला हुआ, ऐसा रंगीला हुआ कि हृदय और रंगीला होता चला गया, और रंगीला होता चला गया। तो होली के रंगों से वातावरण की जो छटा है वो बिल्कुल ये दर्शनीय और अतुलनीय होती है, हमारे कान्हा की तरह। जैसे हमारा कान्हा है मनमोहना, अपने नाम के अनुरूप है, क्योंकि जो हमारे मनमोहना को एक बार देख लेता है और उसका चित्त मोह लेता है, मोहित कर लेता है। क्योंकि जब अमृत मंथन के समय जब कृष्ण मोहिनी रूप धारण करके जाते हैं तो सारे के सारे राक्षस हमारे कान्हा के मोहिनी रूप में मोहित होकर ऐसे सम्मोहित हो जाते हैं कि वो अमृत पीना भूल जाते हैं। और उस समय कान्हा स्त्री रूप में ऐसे लग रहे थे कि जैसे एक बहुत ही सुंदर और अद्भुत रूप हो। क्योंकि इतनी सुंदरता के तीनों लोक में भी उससे सुंदर कोई स्त्री ही नहीं होगी और ना ही हो सकती है। तभी तो भगवान का नाम मोहिनी रखा, तभी तो भगवान ने मोहिनी अवतार रचा कि लोग उसके मोहित रूप पे मुग्ध हो जाए। तो समझो भगवान शिव भी उस मोहिनी रूप में आसक्त हो गए थे, खो गए थे। तो हमारे शिव जी भी, हमारे भोले बाबा भी उस मोहिनी मूरत में सम्मोहित हुए बिना नहीं रह पाए। और उन्होंने इतनी सुंदर स्त्री को देखा तो बोले वाह कितनी सुंदर स्त्री है, और पीछे पीछे चल पड़े कान्हा के। और कान्हा भी बड़े चंचल, उन्हें पता है कि मेरे पीछे शिव शंकर जी चले आ रहे हैं, फिर भी उन्हें जंगल से जंगल में घुमाते रहे, फिराते रहे। तब शिव जी एकदम कान्हा के सामने आए तो कान्हा ने अपने मोहिनी रूप से निकलकर कान्हा के रूप में उन्हें दर्शन दिए। तो शिव जी भी अचंभित करते रह गए कान्हा के इस रूप में। तभी शिव जी तब से ही कान्हा से इतने सम्मोहित हुए कि महाराज में वो खुद स्त्री का वेश धर कर आए और कान्हा के साथ रास खेलते हुए ब्रज की भूमि पर एक गोपी बनकर, एक भक्त बनकर, एक सखा बनकर और वृंदावन में गोपेश्वर महादेव के नाम से जाने गए। युग बीत गया, कलयुग आ गया, और आज भी हमारे भोले बाबा गोपेश्वर महादेव के रूप में, गोपी रूप में, इतने सुंदर श्रृंगार की उस रूप में वो सबको सम्मोहित कर लेते हैं। हर कोई उस गोपी रूप में खो जाता है, मदमोह सा हो जाता है। ये सब मैंने भाव अपने अपने आप ही भगवान ने मेरे को कैसे दिए मैं कुछ नहीं जान सकती हूँ। जैसे कान्हा के मोहिनी रूप को देखकर हमारे शिव जी भी मोहित हो गए, सम्मोहित हो गए। तो देखो काले रंग का महत्व और भी क्या जाने, हमारे कान्हा का जो काला रंग है उसके पीछे की विडंबना क्या है, उसके पीछे का रहस्य क्या है। जो एक बार इस काले रंग में खो जाता है तो रंग के पीछे का क्या तत्व है। कान्हा कान्हा अब मत डारो रंग, कान्हा कान्हा अब मत डारो रंग, तेरे रंग में ऐसी रंगी मैं, तेरे ही रंग में ऐसी रंगी में, ना मैंने देखा ये जग सारा, ना मैंने देखा ये जग सारा, ना मैंने देखा। मैं तो बेसुध सी हुई हूँ, मैं तो बेसुध सी आई हूँ। तू क्यों खड़ा है हमको भिगोने में, तू क्यों खड़ा है हमको भिगोने में। इसको भिगोने में कान्हा कान्हा अब मत डारो रंग, ओ कान्हा ओ कान्हा अब मत डारो रंग, तोरे ही रंग में ऐसी रंगी मैं, तोरे ही रंग में ऐसी रंगी मैं, ना मैंने देखा ये जग सारा, ना मैंने देखा ये जग सारा। कान्हा कान्हा अब मत डारो रंग, ओ कान्हा अब मत डारो रंग, तुझ में ही मैंने सब कुछ देखा, तुझ में ही मैंने सब कुछ देखा, तुझ में ही मैंने प्रीत लगाई, जग से पराई हुई मैंने सब कुछ त्यागा। कान्हा कान्हा अब मत डारो रंग, ओ कान्हा मत डारो रंग, दुनिया ने हमको पागल समझा, दुनिया ने दीवाना कहा, ओ कान्हा अब मत डारो रंग।
ए कान्हा। तो कान्हा के रंग में जब गोपियाँ पूरी तरीके से रंग गई थी, डूब गई थी, तो कहने लगती है, ए कनुआ, अब तू हमें कब तक रंगेगा। हम आते हैं तेरी मैया से, कहते हैं कि कान्हा तो बहुत ही ज़्यादा नटखट हो गया है रे मैया, तेरा कान्हा तो बहुत ही नटखट होता ही जा रहा है, क्योंकि वो हमें अपने रंग में ऐसा रंगता जा रहा है, अपने ही रंग में हमें ऐसा रंगता जा रहा है कि हम उसके रंग में रंगती ही जा रही हैं, और ऐसी रंगती जा रही हैं कि वो हमें अपने रंग में भिगोता ही जा रहा है, भिगोता ही जा रहा है। ओ मैया बचा हमें अपने कान्हा से। तो सारी गोपियाँ यशोदा मैया के पास भागती भागती जाती हैं और यशोदा मैया से कहती है कि मैया मैया हमें अपने कान्हा से बचा, हमें अपने। तो मैया कहती है कि ठहरो गोपियाँ, तुम मेरे कान्हा को क्यों ऐसे बदनाम करती फिरती हो। कान्हा तो देखो पलना में सो रहा है, कान्हा तो देखो पैर का अंगूठा मुंह में लेकर चूस रहा है, और अपने अंगूठे से कितना सोते सोते देखो कितना सुंदर लग रहा है, कितना ऐसा लग रहा है कि मैं इसकी नज़र से बलिहारी हो जाऊं, बलिहारी हो जाऊं। और यशोदा मैया भी कान्हा के उस रंग में बलिहारी हो जाती है, और गोपियाँ भी कान्हा को देख के उसके रंग में, उसके रूप में, उसके उसके सौंदर्य में ऐसी खो जाती है कि वो भूल ही जाती है कि हम कान्हा के रंग में रंगी हुई है। और ये है कान्हा का असली रंग, भक्ति का रंग। हमारे हृदय में रंग लगाने से, लाल गुलाबी नीला पीला जो हम अपने चेहरों पे रंग लगाते हैं, ये तो एक कलयुग की एक क्रिया है। असली रंग तो हमारे हृदय में लगता है, असली रंग तो हमारी गोपियों की तरह लगता है कि हम बावरी हो जाती हैं, हम दीवानी हो जाती हैं, हम मस्तानी हो जाती हैं। तो जो ये भाव मैंने आप सबको सुना रही हूँ, ये भाव परमात्मा ने या कृष्णा ने मुझे कैसे दिए, मुझे पता ही नहीं चला, मुझे पता ही नहीं चला। कब उसने मुझे अपने रंग में सराबोर किया, कब अपनी भक्ति के रंग में सराबोर किया, पता ही नहीं चला, पता ही नहीं चला। आओ हम सब मिलकर भी कान्हा के इसी रंग में रंगते हैं और अपने आप को होली के रंगों में रंग कर इस होली के त्यौहार को मनाते हैं। जय हो रंग रसिया की जय, होली के रंग रसिया की जय हो।